मैंने देखा है कि लोग अक्सर पैसे और ज़मीन जायदाद के लिए अपने परिवार से और रिश्तों से लड़ाई कर लेते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता होता है कि रिश्ते और परिवार ही मुसीबत के टाइम खड़े होते। ये बात हम रामायण से सीखा है कि एक भाई का साथ होना कितना इम्पोर्टेंट है। क्या दोस्तों वाकई में पैसा रिश्तों से बढ़कर है?